I'm really excited. I'm looking forward for it. And I'm going to congratulate Mr. Tushar Dholiwal and Mr. Sabharwal, Rakesh ji. And because they are doing a fabulous job for Indian market and they're promoting the talent on international market. That's why I'm here for the Indian International Indian Awards Stardom. And that's it. Yes, I'm doing a movie. I have done a song in a movie which is going to be released very soon, and I'm not going to disclose right now. And few projects for Netflix I have signed. Yeah, thank you. First, I congratulate Kanna Chaungi. Thank you so much. IAAC, actually, I think where model can showcase their perform, जहाँ पे model अपना, I mean designer लोग जहाँ पे अपना design showcase कर सकते हैं अपना. First of all, मुझे बोलने का है happy birthday to my brother Tushar. And best of luck to the IISA Awards. Guys, it's going to be a good time. I hope everybody has a good time. And let me tell you one thing. Finally, Salman Khan bias or favoritism nahi kiya. And finally, MC Stan jeeta. Main first rapper tha Big Boss mein, uske baad Aasim aaya aur finally MC Stan ko jeeta hai. Aur koi colors ke wale ka nahi jeeta. So this time, Salman bhai, you did a good job. Good job. So I feel really honored to come here, that I'm invited here by Tushar ji, and I feel really proud, and I'm thankful to my coaches and my family, because without them I wouldn't be here. So I hold two world records in my hand. I am the fastest and the youngest swimmer to swim 32 kilometers in 5 hours 36 minutes from Chapora Fort to Panjim Jetty in Goa. And who motivates you to do this, and how was your journey till now, and what response you're getting from the audience? So, actually, my motive. This award show के बारे में कितने excited हैं, क्या कुछ होने वाला है? Very firstly, मैं तो अभी आई हूँ, and I don't know, I have not attended this event अभी तक का. And but ये है कि जब भी उसने मुझे बताया था, I was glad. जैसे मैंने नाम सुना, IIS इसका मतलब है Indian International Indian Stardom Award. So I was very happy. I was like, they came with some different concept also. So अभी जाके ऊपर देखूँगी, पता चलेगा. But then altogether, I'm like very much excited क्योंकि मैंने अभी तक attend नहीं किया event. So once I attend, I will definitely, you know, review it on this. Thank you. बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, मतलब ये उतना ही जितना एक माँ बाप होते हैं बच्चों के लिए. बिकॉज हम इतने टाइम से मेहनत करते हैं, वी गिव आ 110% एंड पूरे पैशन के साथ में अपने करियर में हमको जो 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 सारी चीज़ें अचीव करनी है उसके लिए वी गिव यू नो एन नंबर ऑफ एफर्ट्स. सो इट्स लाइक इट्स वेरी इंपॉर्टेंट फॉर एन आर्टिस्ट. तो एक जैसे माँ बाप का रिश्ता होता है बच्चों के साथ में, वैसा फॉर एन आर्टिस्ट, बींग एन आर्टिस्ट, अवार्ड मतलब बहुत बड़ी चीज़ होती है उनके लिए. ईशा अवार्ड के लिए मैं बोलना चाहिए डबल आई एस है, ये बहुत बड़ा अवार्ड फंक्शन होने जा रहा है और वहाँ पे मैं पार्टिसिपेट कर रही हूँ और एज ए सेलिब्रिटी आ रही हूँ, और बहुत अच्छे इवेंट है. और इसके बारे में ये बोलना चाहती हूँ, सैंडी इज माई वेरी गुड फ्रेंड, उसने बहुत अच्छे ऑर्गेनाइज किया है और बहुत अच्छे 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 मॉडल्स आएंगे और अच्छा कॉन्सेप्ट होंगे. हाँ, अपकमिंग प्रोजेक्ट मेरा ये है, मेरा एक गाना आ रहा है. फर्स्ट ऑफ ऑल, कल होली है, आप सभी को होली की ढेर सारी शुभकामना. आज होली का दहन होगा. इट्स अ वेरी ऑस्पिशियस एंड नाइस डे टू बिगिन समथिंग. आई वॉन्ट टू कॉन्ग्रेचुलेट टू ईसा फॉर लॉन्चिंग दैट ट्रॉफी टूडे. इट इज़ अ प्रेस लॉन्च, सो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड टू द नाइस वंडरफुल ट्रॉफी. आपने जैसे बताया कि बिजनेसमैन और एक्टर्स और बहुत सारे रिनाउंड फिल्म पर्सनालिटी को ये अवार्ड मिलने वाला है, सो मोर द मैरियर. आप सबको पता है कि
आज की डेट में कितने सारे फिल्म इंडस्ट्री को लग के, बिजनेसमैन को लग के अवार्ड्स हैं. सो आई विश ऑल द वेरी बेस्ट टू ऑल द नॉमिनीज एंड ऑल द पीपल हु आर गोइंग टू रिसीव दिस अवार्ड. एंड फर्स्ट ऑफ ऑल टू द टीम हु इज इनिशिएटेड दिस, टू राकेश अग्रवाल जी एंड साहिल बलिवा, तुषार to Tushar and Rakesh Agrawal ji. Rakesh ji happens to be my very dear friend, so I wish both of them very very best. I'll give you a short introduction first of all. It's International Indian Stardom Awards. It's IISA. This is a launch event right now. We are going to unveil the trophy today, and this event is going to happen in June 2023. She is Neetu. She will talk something so about myself. Neetu Wadhwa, and I did a couple of TV shows, and right now I'm doing a Star Plus biggest show, Teri Meri Doriya. If you guys are aware that it's a new launch show, and my character name is Prabhjot Kaur, and it's a great cause because you know, har cheez ke liye awards aate hai, but entrepreneurs and hair, makeup, यू नो बिजनेस के लिए तो आ जाते हैं, लेकिन जैसे इसमें आपने देखा है कि इन्फ्लुएंसर्स ऑल्सो विल गेट अवार्ड्स. सो डिजिटल की वजह से आजकल ये बहुत बेनिफिट हो रहा है, लेकिन हेयर मेकअप को नहीं मिल पाता है, और भी बहुत सारे टैलेंट हैं, बिकॉज इट्स ऑल अबाउट अ टैलेंट. एंड आई रियली वॉन्ट टू कंग्रेचुलेट द ऑर्गेनाइजर्स फॉर really I was taking your name, of course. How come I can forget Kunal and Tushar? I think in dono ne milke jo ye kaam kiya hai, ye bahut acha kaam kiya hai. Thoda sa talent hamare andar bhi, hame bhi yaad kar lena, hame bhi shayad kisi category mein koi award mil jayega. Isa award ke bare mein kitne excited hai aap? First of all to main congratulate karna chahungi Tushar Dhaliwal ko aur Kunal Thakkar ko. Kunal mera bahut hi bahut bahut close friend hai aur main bahut excited hu, और मुझे बहुत अच्छा लग रहा है. सो इतना इम्पोर्टेंट है एज अ आर्टिस्ट अवार्ड किसी आर्टिस्ट को मिलता है, या फिर यहाँ पे बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स बिजनेसमैन को भी अवार्ड दिया जाता है, तो क्या लगता है कितना इम्पोर्टेंट है अवार्ड? अच्छा, सबसे पहले मुझे तो अवार्ड नहीं मिल रहा है. नहीं, इट इज़ टू अर्ली टू से कि हमें अवार्ड नहीं मिल रहा है. अभी तो हम इसको लॉन्च कर रहे हैं, और ऑफकोर्स नॉमिनेशन होंगे, जजेस पैनल है, दे विल शॉर्टलिस्ट द बेस्ट, एंड ऑफकोर्स आई एम श्योर from my heart I can say she is going to be a part of our awardee, but let's see, the judges panel will decide on it. अच्छा, when it comes to award ना, आप बहुत सारे काम करते हैं लाइफ में, बहुत सारी चीज़ करते हैं, लेकिन आपकी अचीवमेंट ना तभी होती है जब आपको कुछ अवार्ड्स मिलते हैं. अवार्ड्स आर लाइक सर्टिफिकेट्स कि आपने कोई चीज़ बहुत अच्छी की है, आपने कोई बहुत अच्छा अचीवमेंट किया है. तो लाइफ में अवार्ड्स बहुत ज़रूरी हैं, और किसी भी चीज़ को डिफाइन करने के लिए जब आप ये कह देते हैं कि आपको इस चीज़ के लिए एक अवार्ड मिला हुआ है, दैट इज़ मोर देन एनफ. मेरे तो बहुत सारे प्रोजेक्ट्स हैं, मैं प्रोजेक्ट्स तो करते ही रहती हूँ, बहुत कुछ है कहने के लिए, बहुत कुछ है करने के लिए, बट आज की शाम इस अवार्ड के नाम, थैंक यू सो मच, बाय गाइज. Thanks. She's हमारी हमारे हर इवेंट्स फ्रॉम द टाइम वी आर डूइंग इवेंट्स, शी इज ऑलवेज बीन सपोर्टिंग अस. कहीं भी होती है, शूट्स में होती है, बिजी होती है, फिर भी लेट भी आएगी, लेकिन शी ऑलवेज कम्स एंड बीज पार्ट ऑफ छोटा इवेंट, बड़ा इवेंट, हम जब तक कर रहे थे सब, हर इवेंट में छोटे से लेके बड़े तक शी इज पार्ट ऑफ अस. एंड आई विल थैंक हर ऑल्सो टू कम हियर अगेन इन आवर इवेंट ऑन आवर लॉन्च पार्टी. थैंक्स फॉर मी. कोई बात नहीं कुणाल, मेरा दिल बहुत बड़ा है और ये मेरा बड़प्पन है. चलो, थैंक यू. प्लेजर टू बी हेयर, बीइंग इनवाइटेड बाय राकेश जी, एंड इट्स बीन ओवर 10 इयर्स आई हैव बीन एसोसिएटेड विद राकेश जी, एंड आई वुड लाइक टू कोट दैट ड्यूरिंग हिज लॉन्च ऑफ हिज मूवी वॉरियर सावित्री, आई वॉज गिवन द अपॉर्चुनिटी टू शूट लूसी पिंडर फ्रॉम UK. शी इज अ पेस्ट्री मॉडल आउट देयर, एंड दैट्स हाउ आई स्टार्टेड शूटिंग सेलिब्रिटीज, एंड देयर हैज बीन नो लुकिंग बैक. I look forward to be working with Rakesh ji on all his future projects. Mohit ji, sabse pehle Elsa award ke sath aapke association ke bare mein bataiye aur kya kehna chahenge is award? Yaar, jo Kunal Thakkar hai event factory ke head, wo mere bahut acche mitra hain, to unke sath hamara purana hi association chal raha hai. It's been 3 years we are connected together, aur award jitne bhi hote hain, it's a good buzz for the celebrities and for us as well, so that hame ek motivation milta hai un award se ki ha yaar kuch humne kiya hai, uski achievement hame mil rahi hai. Yes, stylish, you can see them. Yeah. That's it.
चलो ठीक है, थैंक यू, थैंक यू। इस अवार्ड शो के बारे में क्या कहना चाहेंगे, आपके एसोसिएशन के बारे में क्या कहना चाहेंगे? First of all, I would like to thank Tusharji for inviting me here. And Tusharji, I know since almost 2 decades. I will say that he is a fashion icon. And definitely this award, what he started with, it means a lot to youngsters and other people. It motivates them and gives a platform to come up in life. Basically Tushar is more like a brother to me, so there is no business association. I love him and he's a very nice gentleman. And when it comes to Whoop, it's a play zone we have in Mumbai, Chandigarh and Surat, and we have bowling, trampoline and a lot of other things. And definitely the entire hype up in the market today wherever we are is because of Tushar ji, the way of exposure he is given to us in Pan India. आज जैसे कि मुझे मालूम चला है IIESA अवार्ड की ट्रॉफी जो है वो आज लॉन्च की जा रही है, हम सब लोगों को देखने को मिलेगी कि क्या ट्रॉफी मिलने वाली है। और ख़ास बात क्या है कि यहाँ पर सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए नहीं, जो काफ़ी सारे अलग अलग फील्ड में भी कुछ जो लोग हैं उनके लिए भी ये अवार्ड है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। सो आई एम गिविंग देम लॉट्स ऑफ गुड विशेज कि ये जो IIESA अवार्ड है ये बहुत ज़्यादा हिट हो, सक्सेस हो, कामयाब। हाँ बिल्कुल, अभी 10th of March को मेरा एक गाना आने वाला है, राखी सावंत मेरे साथ में है, गाने का नाम है झूठा, तो इन एन एज मतलब झूठा मैं ही प्ले कर रहा हूँ, सो प्लीज़ दे। एक नया अवार्ड लॉन्च हो रहा है यार, ईसा अवार्ड, जो जून में आएगा, जिसको मतलब वो अवार्ड फंक्शन होगा उसकी आज शुरुआत हो रही है, उसका कर्टन रेजर है आज, तो मैं अपनी हार्दिक शुभकामनाएं इन्हें देने आया हूं और मैं आशा करता हूं, मुझे पूरी उम्मीद है कि ये अवार्ड बहुत अच्छा होगा और हर साल तरक्की करता चला जाएगा और ये जैसे बड़े बड़े अवार्ड हो रहे हैं वैसे एक दिन अवार्ड बन जाएगा। मेरे ख्याल से 2016-15 और ये आज एक नया शो लॉन्च करने जा रहे हैं जो अवार्ड्स हैं, जिसके अंदर बॉलीवुड, टीवी, OTT, फिल्म के अलावा हिंदुस्तान के अलग अलग शहरों और अलग अलग सेक्टर के बिजनेसमैन को अवार्ड दिया जाएगा, उसकी आज ट्रॉफी को लॉन्च किया जा रहा है। उस ट्रॉफी को लॉन्च के साथ आज हम उसकी डेट अनाउंस करेंगे और वो अवार्ड बॉम्बे में होने वाला है समटाइम्स इन जून, तो उसकी लॉन्चिंग और अनाउंसमेंट के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी है। और नेक्स्ट क्वेश्चन सर, इसके अलावा एंटरप्रेन्योरशिप को हमारे प्रधानमंत्री जी बहुत बढ़ावा दे रहे हैं, तो कितना इम्पोर्टेंट होगा इस अवार्ड शो में बिजनेसमैन को अप्रिशिएट? देखिए, बिजनेसमैन को जब तक माइलेज नहीं मिलती, आपको पता है बिजनेसमैन आजकल छोटे छोटे जगह पे बहुत शुरू हो गए हैं, पर सबको मीडिया की ज़रूरत है, तो ये एक सेक्टर है जहाँ वो आके अपने आप को फेलिसिएट कराएंगे, उनको अवार्ड दिया जाएगा और सारा मीडिया उसको कवर करेगा, तो सारे हिंदुस्तान में मालूम पड़ेगा कि ये शख्स उस शहर से आके ये बिज़नेस कर रहा है, तो इट इज़ वेरी गुड फॉर देम। लेट्स सी कहाँ कहाँ से लोग आते हैं, हम टारगेट कर रहे हैं बी टाउन्स को ज़्यादा, क्योंकि वहाँ के लोगों को कवरेज नहीं मिलती है, उसके लिए ये स्पेशली किया जा रहा है। सर, आपसे जानना चाहूँगा, जैसे सर ने कहा कि हर सेक्टर से आप लोगों को यहाँ पर कैटेगरी में शामिल कर, क्या क्या रिसर्च किया आप लोगों ने, कैसे आप लोग उन लोगों तक पहुंचेंगे या फिर वो लोग आप तक पहुंचेंगे? ओके, तो इसका जवाब मेरा ये है कि लाइक करीब 15 साल हो गए इस इंडस्ट्री में काम करते हुए, और आज की डेट में सबसे बड़ी चीज़ है सोशल मीडिया, प्लस हमारे खुद के ऑन सोर्सेज हैं, हमारी टेक्निकल टीम इतनी स्ट्रॉन्ग है जो हमें उन सब लोगों को पास पहुँचाएगी या उन लोगों को हमारे पास ले जाएगी। दूसरा, हर स्टेट में हम एक अपॉइंट कर रहे हैं स्टेट डायरेक्टर जो अपने स्टेट को मोटिवेट करके जो फाइनलिस्ट होंगे उनको हम तक पहुँचाएंगे। आप लोगों से जानना चाहूँगा, आप लोगों का क्या कंट्रीब्यूशन रहने वाला है अगर आप लोग एक फोटो में? अच्छा, वैसे चलिए ये तो बेसिकली ये इस इंडस्ट्री में बिल्कुल नए हैं, इतना कुछ जानते नहीं हैं और ये अभी सीखने आए हैं, आप इनको प्लीज़ सपोर्ट करें और आगे बढ़ाइए। बस मैं इतनी सी एक रिक्वेस्ट, तुषार जी की नई डिस्कवरी है ये, तो इसको आप प्रमोट करें, आगे बढ़ाएं और ये आगे चल के अलग शो करें जहां हमारे को एज ए गेस्ट बुलाएं। जरूर। इट्स नॉट ईसा, इट्स आयसा। हाँ, सो आयसा इट्स लाइक इंटरनेशनल इंडियन स्टारडम अवार्ड, एंड
आज हम इसका लॉन्च करने वाले हैं और जो हमारा मेन शो होने वाला है वो 17 जून को होने वाला है मुंबई में। और बहुत खुशी है कि सबसे पहले आपको थैंक यू बोलना चाहूँगा, आप सब लोग आए यहाँ पर। बाकी आप बताइए। ओके, सो बेसिकली इसमें हमारे अप्रॉक्स 100 बिजनेस अवार्ड है प्लस 50 बॉलीवुड एंड टेलीविजन अवार्ड है। तो इस तरीके से हमारी कुछ कैटेगरीज हैं। सर आज तो जस्ट लॉन्च है तो कैटेगरीज आर ऑन हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर है, ऑफिशियल पेजेस पर है। अभी किसी का नॉमिनेशन नहीं हुआ है, किसी के तरीके का कोई रजिस्ट्रेशन नहीं है, वो कल से स्टार्ट होने वाला है। हाँ जी, सर आयशा तो बेसिकली इट्स अ न्यू बेबी, इसको आप लोगों का सपोर्ट चाहिए ग्रो होने के लिए, तो इसकी जर्नी आप लोग ही बनाएंगे सर। यस सर, हम लोग प्लान कर रहे हैं इसको सर JW मैरियट में। हाँ जी जू, यस प्लीज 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 नॉमिनेट योर सेल्फ इन आर अवार्ड शो। और बहुत अच्छा अवार्ड शो है, हम लोग इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें लेकर आने वाले हैं। हमारे साथ हमारे मनुराज चोपड़ा, इसमें हमारे को पार्टनर साहिल नगवाना जी को पार्टनर, और नपेश धालीवाल है को पार्टनर। हाँ जी, और हमारे मोस्ट इम्पोर्टेंट राकेश जी, विनीत योर प्रेजेंस, यस प्लीज फरमाइए जी। हाँ, यही क्या कहना चाहेंगे, किस तरह का अवार्ड शो है और क्या कहना चाहेंगे तुषार जी के बारे में, किस तरह का कोलैबोरेशन हुआ है आप लोगों का? तुषार और हम मेरे ख्याल से 5 साल से, ठीक है आवाज़ आ रही है, माइक ठीक है,